नमस्ते मित्रों, प्राकृतिक चिकित्सक प्रीति मिश्रा अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम अपने खेत आए हुए हैं। आप देख सकते हैं कि गेहूं के साथ सरसों बोई हुई है, जो प्राकृतिक जीवन सौंदर्य से भरपूर है। वास्तव में हमारे जीवन का मूलभूत स्वरूप भी कुछ इसी तरह प्राकृतिक जीवंतता से भरपूर है। लेकिन हम जड़वत यांत्रिक जीवन शैली के कारण प्रकृति से जो प्राकृतिक जीवंत रिश्ता है, वो जड़ हो रहा है, जिसके कारण हमारे जीवन में जड़ता, भ्रम, भय, तनाव, चिंता, दुनिया भर के विकार बढ़ रहे हैं। हाँ, इसीलिए हम सबको अपने जीवन में प्राकृतिक जीवन शैली को महत्व देना चाहिए, प्राथमिकता देनी चाहिए, जिससे हमारे जीवन में प्रकृति के ही तरह शांति, शक्ति, सौंदर्य और आरोग्य खिले। धन्यवाद।